أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم مقصد زندگی اللہ رب العزت کی بندگی ہے، مقصد حیات اللہ رب العزت کی یاد ہے۔ وہ زندگی جو اللہ کی بندگی کے بغیر ہے وہ زندگی زندگی نہیں، وہ تو درندگی ہے، سراسر شرمندگی ہے۔ اصل زندگی وہی زندگی کہلاتی ہے جو بندگی والی زندگی ہے۔ رب تعالیٰ کے ہمارے اوپر بے شمار انعامات ہیں، اگر رب تعالیٰ کی نعمتوں کو بندہ شمار کرنا چاہے شمار نہیں کر سکتا۔ دنیا میں جتنے درخت ہیں ان کے پتوں کو گننا چاہے بہت مشکل کام ہے، نہیں شمار کر سکتا، نہیں گن سکتا۔ زمین کے ذرات کو شمار کرنا چاہے نہیں شمار کر سکتا۔ سمندر کے پانی کے قطرات کو شمار کرنا چاہے شمار نہیں کر سکتا۔ لیکن میں کہوں نہیں، پتوں کو گننا ممکن ہے، زمین کے ذرات کو شمار کرنا ممکن ہے، سمندر کے پانی کے قطرات کو شمار کرنا ممکن ہے، لیکن اللہ رب العزت کی نعمتوں کو شمار کرنا ممکن نہیں۔ اس لیے کہ رب تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ رب العزت کی نعمتوں کو شمار بھی کرنا چاہو شمار نہیں کر سکتے۔ تو بہت ساری نعمتیں ہیں، ان ساری نعمتوں میں ایک اہم نعمت، ایک بڑی نعمت، ایک عظیم نعمت، وہ انسان کی زندگی ہے۔ یہ زندگی اتنی بڑی نعمت ہے کہ تمام نعمتوں کو ایک طرف رکھ دیا جائے وہ اس نعمت کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ زندگی ہے تو انسان ساری نیک اعمال کر سکتا ہے، زندگی ہی سے تو انسان مختلف چیزوں سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، عبادات کر سکتا ہے، اللہ کو راضی کر سکتا ہے۔ اگر زندگی نہیں ہے تو پھر مردہ آدمی تو کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اس لیے زندگی سب سے اہم نعمت ہے۔ عام طور پر جب زندگی کا انسان نام سنتا ہے تو یہ سمجھتا ہے کہ جو دنیا کی زندگی ہے یہی زندگی ہے، یہ تو زندگی کا کروڑواں حصہ ہے۔ امام غزالی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان ازلی نہیں ہے لیکن ابدی ضرور ہے۔ ازل سے نہیں تھا، پیدا ہوا ہے، لیکن رب تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا تو اب مٹنے والا نہیں ہے، یہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ مختلف جہانوں سے اس کا انتقال ہوتا ہے، پہلے عالم الستو میں تھا، وہاں سے ماں کے پیٹ میں آ گیا، وہاں سے دنیا میں آیا، پھر عالم برزخ میں چلا جائے گا۔ حدیث شریف میں آتا ہے رب تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جب پیدا فرمایا تو آپ کے پیٹھ کے اوپر اپنا دائنا ہاتھ رکھا تو ایک مخلوق نکلی، انتہائی خوبصورت۔ بائنا ہاتھ رکھا تو پھر ایک مخلوق نکلی، انتہائی بدصورت۔ پوچھا یا اللہ یہ کیا ہے؟ فرمایا تیری اولاد ہے۔ جب اولاد کا نام سنا تو محبت پدری جوش مارا، اللہ آپ نے ان کو ایک جیسا کیوں نہ پیدا کیا، کچھ سفید ہیں نورانی ہیں، کچھ جو ہے وہ سیاہ ہیں۔ فرمایا جو نورانی نظر آ رہے ہیں یہ جنتی ہیں اور جو دوسرے ہیں وہ جہنمی ہیں۔ تو عالم الستو میں اس انسان کا ظہور ہوا، وہاں فنا نہیں ہوا، کچھ عرصہ وہاں رہا، پھر ماں کے پیٹ میں آیا۔ 9 مہینے ماں کے پیٹ میں یہ انسان رہتا ہے، وہاں بھی فنا نہیں ہوتا، پھر یہ منتقل ہوتا ہے دنیا کے جہان میں، یہاں کچھ عرصہ گزارتا ہے، 50-60 سال، زیادہ سے زیادہ 80-90 سال گزارتا ہے، پھر یہاں سے منتقل ہو جاتا ہے، پھر عالم برزخ میں چلا جاتا ہے، وہاں وقت گزارتا ہے۔
फिर वहाँ भी हमेशा नहीं रहता, वहाँ से फिर आगे मुंतकिल होगा क़यामत आलम महशर के अंदर जो है ये मुंतकिल होगा। तो क़यामत का तो एक दिन ही 50,000 साल का है, फिर वहाँ से जन्नत में जाएगा। तो वहाँ भी रोज़ बरोज़ इस बंदे को तरक्की मिलती रहेगी, एक जगह ठहरा नहीं रहेगा। तो ये तो अबदी है, रब ताला ने इसको हमेशा के लिए पैदा किया है। जब ये अबदी है और इतनी बड़ी इसकी हरकत है कि आलम अलग तो से चला और आगे इसकी हरकत मुसलसल चल रही है, तो उसका मकसद क्या है? कोई ना कोई तो मकसद होगा। हम लोग यहाँ सारे आज यहाँ जमा हुए हैं इज्तिमा में कि हज़रत की खिदमत में हम जाएंगे, हज़रत से फैज़ पाएंगे। कोई बंदा कराची से चला, ट्रेन में बैठा, साथी पूछ रहा है कहाँ जा रहे हो? कहते तो यार वैसे ही जा रहा हूँ। किधर जा रहे हो? बस वैसे ही जा रहा हूँ। देखा पागल बंदा है, इसको तो पता ही नहीं है कि मैं किस मकसद के लिए जा रहा हूँ। कहीं से कोई बंदा आता है तो उसका एक मकसद होता है, कहीं भी जाता है, कोई भी हरकत करता है, एक मकसद होता है। घर से मस्जिद की तरफ चलता है, भाई नमाज पढ़ना मकसद है। अगर कह नहीं मैं तो वैसे ही जा रहा हूँ, तो लोग कहेंगे जिस बंदे का मकसद नहीं होता किसी काम का, वो तो पागल बंदा होता है, वो तो मजनू होता है, उसको अपनी ज़िंदगी का कोई मकसद पता नहीं होता। तो छोटी सी हरकत बिला मकसद नहीं हो सकती है। इतनी बड़ी हरकत, इतना बड़ा सफ़र, ये बग़ैर किसी मकसद के कैसे हो सकता है? वो अलग बात है कि इंसान की ज़िंदगी का एक हिस्सा गैर इख्तियारी तौर पर भी गुजर रहा होता है। सुबह हुई, शाम हुई, ज़िंदगी यूं ही तमाम हुई। बैठा है तो फिर भी ज़िंदगी गुजर रही है, सोया हुआ फिर भी ज़िंदगी गुजर रही है, किसी काम के अंदर मसरूफ़ है तो फिर भी गुजर रही है, नहीं मसरूफ़ तो फिर भी गुजर रही है, एक हिस्सा तो वो गुजर रहा होता है। लेकिन रब ताला की चाहत ये है कि मेरे बंदो, तुम अपनी ज़िंदगी का कोई मकसद बनाओ, कोई ऐसा नस्बुल ऐन हो जो मुस्तकिल हो, अबदी हो, हमेशा के लिए हो। इसलिए कि तुम्हारी ज़िंदगी अबदी है, हमेशा के लिए है, तुम्हारा जो ज़िंदगी का मकसद है वो भी, उसका जो नस्बुल ऐन है वो भी अबदी होना चाहिए, वो भी लंबा होना चाहिए। सोच में आता है फिर क्या मकसद होगा? इसका मकसद यही होगा कि इंसान खाए पिए, अच्छा खाए पिए, भाई अच्छा खाना पीना, अच्छा रहना, ये भी तो चंद साल का है, 20-30 साल खाएगा, ये तो फिर उसकी ज़िंदगी का जो मकसद है वो अबदी तो ना हुआ, ये तो चंद रोज़ा हुआ। खाना पीना भी मकसद नहीं है, कोई इज़्ज़त मकसद होगी, ऊंचा ओहदा हासिल कर लेना मकसद होगा। अब जो इज़्ज़त होती है ना, जो दुनियावी इज़्ज़त होती है, ये तो बंदे के अपने पास नहीं होती है, वो तो लोगों के हाथ में होती है। लोग इज़्ज़त करते हैं तो इसकी इज़्ज़त होती है। वही लोग जो आज इज़्ज़त कर रहे हैं, कल कोई उनसे कोई ऐसी बात पैदा हो गई, नफ़रत पैदा हो गई, वही लोग जो आज हाथ डाल रहे होते हैं वो दूसरे दिन जो है जूते फेंक रहे होते हैं, जूतों का हाथ डाल रहे होते हैं। वो तो क्या मकसद हुआ? वो एक ऐसी इज़्ज़त हुई कि जो दूसरों के हाथ में है। हाँ, कोई बंदा अपने तखय्युल में बैठे मैं बहुत इज़्ज़त वाला हूँ, मैं बहुत इज़्ज़त वाला हूँ, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो इज़्ज़त जो ये चाहता है वो तो दूसरों के हाथ में है, इसके अपने हाथ में नहीं है। तो ऐसी आर्जी जो इज़्ज़त है वो भी मकसद नहीं बन सकती। हाँ, हकीकी इज़्ज़त क्या है? हकीकी इज़्ज़त ये है कि बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात को इस तरह पूरा करे, इमामुल अंबिया सलम की इताअत इस तरह करे कि रब ताला की ज़ात उससे मोहब्बत फरमाना शुरू फरमा दे। हदीस में आता है जब कोई बंदा ऐसा बन जाता है तो रब ताला उससे मोहब्बत फरमाते हैं। फिर रब ताला जिब्राइल अमीन को फरमाते हैं, जिब्राइल मैं फलां बंदे से मोहब्बत रखता हूँ, तुम भी इससे मोहब्बत रखो। जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहले आसमान वाले फरिश्तों से कहते हैं कि रब ताला उस बंदे से मोहब्बत फरमाते हैं, मैं भी मोहब्बत करता हूँ, तुम भी मोहब्बत करो। वो निचले आसमान वालों से कहते हैं, अगले निचले आसमान वालों से, दुनिया के फरिश्ते होते हैं उनसे भी कहा जाता है, वो भी मोहब्बत करते हैं। फिर वो फरिश्ते उन फरिश्तों से कहते हैं जो आलम सुफला में होते हैं, नीचे ज़मीन के ऊपर जिनकी डिवटियाँ होती हैं, उनको कहा जाता है कि रब ताला इस बंदे से मोहब्बत करता है। सारे फरिश्ते आसमान की मोहब्बत करते हैं, तुम भी मोहब्बत करो। फिर वो फरिश्ते जो मुकर्रबीन इलाही लोग होते हैं, अल्लाह वाले लोग होते हैं, उनके दिल में इल्हाम करते हैं कि रब ताला इस बंदे से मोहब्बत करता है, सारे फरिश्ते मोहब्बत करते हैं, लिहाजा आप भी से मोहब्बत रखो। फिर उन अल्लाह वालों के जो करीबी लोग होते हैं उनके दिलों में डाला जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता सारी आवाम के दिलों में उस बंदे की मोहब्बत पैदा हो जाती है। तो मालूम ये चला, जो मोहब्बत नीचे से ऊपर की तरफ जाती है, यानी आवाम से ऊपर की तरफ जाती है, वो आर्जी होती है।
उसका कोई भरोसा नहीं होता। हाँ, जो इज्जत ऊपर से नीचे की तरफ आती है यानी मिन जान मिल्ला रब ताला की तरफ से आती है, वो फिर हमेशा के लिए रहती है। आज हम देखते हैं, पढ़ते हैं, बड़े बड़े औलिया अल्लाह गुजर गए, हमें देखा नहीं है, सदियां गुजर गई, आज भी उनका नाम लेते हैं। जी जुनेद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह, नाम लेते हुए मज़ा आ जाता है। जी अली अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, शाह नक्शबंद रहमतुल्लाह ताला, हज़रत फजल अली कुरैशी रहमतुल्लाह ताला अलैह, हज़रत ख्वाजा अब्दुल मालिक सिद्दीकी रहमतुल्लाह ताला, हज़रत मुर्शिद आलम रहमतुल्लाह ताला, जब हज़रत जी का नाम आता है तो हमारे जो है ज़ुबान पर और हमारे मुँह में तो वैसी मिठास आ जाती है। क्यों? ये मोहब्बत की इज्जत मिन जान आई हुई है, तो ये तो हकीकी इज्जत होती है। फिर इंसान अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारे, किस चीज़ को अपना मकसद बनाए, नस्बुल ऐन क्या चीज़ बने, इंसान की सोच तो वहाँ तक पहुँच ही नहीं सकती है कि इंसान सोचे कि मैं फ़लां चीज़ को अपना मकसद बना लूँगा। क्यों? इंसान की सोच और इसकी अक़ल तो बहुत थोड़ी सी है, बहुत कम है, इसकी सोच वहाँ तक जा ही नहीं सकती है। ये तो अपने बारे के अंदर भी नहीं जानता कि मेरे जिस्म के अंदर क्या हो रहा है, मैंने खाना खाया है, लुकमा हलक से उतर गया है, अब मैदा क्या कर रहा है मुझे कोई पता नहीं है, आगे मैदा वो ग़िज़ा जिगर तक कैसे पहुंचा रहा है, फिर जिगर दिल तक वो जो है सफरा का जो मादा है वो कैसे पहुंचा रहा है, फिर दिल उस खून के साथ क्या करता है, ये कोई बंदा भी नहीं जानता है। चुनांचे किताबों में लिखा है कि जब बंदा खाना खाता है तो मैदा हज़म करता है, हज़म करने के बाद जो उसकी रुतूबत होती है वो जिगर की तरफ मुंतकिल कर देता है, बाकी जो चीज़ बाकी रह जाती है उसको आंतों में फेंक देता है, फिर जिगर का काम पकाना होता है, वो उसको खूब गर्म करता है, पकाता है। हकीम लोग जिगर को बावर्ची कहते हैं, ये बावर्ची है इंसान का, ये वहाँ पकाता है, पका कर फिर तीन हिस्से बन जाते हैं, एक हिस्सा ऊपर का होता है जो है वो बलगम की शक्ल में बाहर निकल जाता है, जो नीचे तलछड़ होती है उसको सौदा कहते हैं, उसको उसका रास्ता अलग होता है, जो सफरा होता है उसको दिल की तरफ भेज दिया जाता है, फिर दिल थोड़ा सा और उसको गर्म करता है, जब गर्म करते एक झाग पैदा होती है, उस झाग को रूह हवानी कहा जाता है, ये रूह हवानी होती है, उस रूह हवानी के ऊपर ऊपर से रूह रब्बानी आती है, वो उसके ऊपर सवार हो जाती है, गोया दिल के ऊपर रूह हवानी सवार है और रूह हवानी के ऊपर रूह रब्बानी सवार है, जिसको हम अपनी ज़ुबान में लतीफ़ा कह देते हैं। किसका ताल्लुक किससे होता है? आलम बाला से होता है, उसी के अंदर ये ख्वाहिशात पैदा होती हैं, ये काम कर लूँ, ये काम न कर लूँ। तो इंसान को तो अपने बारे में भी नहीं पता कि मेरे अंदर क्या कुछ हो रहा है, तो वो कैसे मुतय्यन कर सकता है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या होना चाहिए? तो ये मकसद वही ज़ात बता सकती है जो अज़ली भी है और अबदी भी है, वो रब ताला की ज़ात है। तो रब ताला से पूछते हैं, अल्लाह आपने हमें इतनी लंबी ज़िंदगी अता फरमाई, हमें पैदा करने के बाद आपने अबदी ज़िंदगी अता फरमा दी, कि आपने फरमाया कि अब तू मिटने वाला नहीं है, अल्लाह इसका मकसद किया, फरमाया मेरे बंदो इसका मकसद खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, कि तुम्हारी पैदाइश का मकसद मेरी इबादत करना है। जहन में आता है ये मकसद बताया ही गया कि इबादत करनी है, लिहाजा सारे काम छोड़ दो, कारोबार छोड़ दो, मुसल्ले के ऊपर बैठ जाओ, तो फिर मकसद ये हुआ नहीं, इबादत का मफहूम ये नहीं है, इबादत का मफहूम सिर्फ मुसल्ले के ऊपर बैठ कर इबादत शुरू कर देना, जिक्र अज़कार शुरू कर देना यही नहीं है, इबादत का मफहूम तो बहुत वसी है। इस्लाम इबादत का माने ये बताता है कि बंदा जिस लाइन के अंदर है, जो भी काम कर रहा है उसी लाइन से अपने अल्लाह को राज़ी कर ले। कोई बंदा कारोबार कर रहा है, वो कारोबार के ज़रिए अपने रब तक पहुंच सकता है, ये नहीं कि वो कारोबार छोड़ दे सिर्फ मुसल्ले के ऊपर आके बैठेगा तो उसको अल्लाह मिलेगा, नहीं, कारोबार कर रहा है, मैंने ये काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बताए हुए तरीके के मुताबिक करना है, मैंने इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक कारोबार करना है, तो उसको वहीं अल्लाह ताला मिल जाएगा। कोई बंदा जो भी इस मसरूफियत के अंदर है, रब ताला उसको वहीं मिल जाता है। देखिए, सेहतमंद बंदा जो है, इसकी तारीफ़ की गई हदीस में, जो बंदा सेहतमंद होता है
ایسا بندہ رب تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف, کمزور آدمی سے جو بندہ قوی ہوتا ہے وہ زیادہ اللہ کو محبوب ہوتا ہے, کیونکہ وہ صحت کی حالت میں اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتا ہے, اللہ کی عبادات خوب کر سکتا ہے, جتنا چاہے وہ اللہ کو راضی کر سکتا ہے, عبادات میں آگے بڑھ سکتا ہے. تو بیمار بندے کے دل میں آتا ہے کہ میں تو بیمار ہو گیا, میں تو کوئی کام کاج کر نہیں سکتا, صحت مند بندہ کتنی عبادت کر رہا ہے, کاش کہ میں مجھے یہ میرے اوپر بیماری نہ آتی. فرمائے نہیں, تو اپنے دل کو چھوٹا نہ کر. جو بندہ بیمار ہوتا ہے رب تعالیٰ اس بندے سے محبت فرماتے ہیں, اس بندے سے محبت فرماتے ہیں, اس کے درجات بلند ہونا شروع ہو جاتے ہیں. چنانچہ حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن رب تعالیٰ ایک بندے سے فرمائے گا, میرے بندے میں بیمار ہوا تو میری عیادت کے لیے نہ آیا. یا اللہ آپ کیسے بیمار ہو سکتے ہیں, آپ کیسے بیمار ہو سکتے ہیں, آپ تو ان چیزوں سے پاک ہیں. فرمایا فلاں وقت میرا بندہ بیمار تھا, اگر تو اس کی عیادت کر لیتا گویا تو مجھے وہاں پا لیتا. تو یہاں سے بیمار بندے کا دل بھی تسلی میں آ جاتا ہے کہ دیکھو رب تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ صحت مند بندے کے پاس میں آتا ہوں, کیا فرمایا جو بندہ بیمار ہوتا ہے تو مجھے وہاں اس کے پاس پاتا. تو بیمار بندہ بھی اپنے اللہ کو پا سکتا ہے. ایک صحابی رسول ہیں حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 32 سال تک بیمار رہے, ایک پھوڑا نکل آیا, یوں سمجھ لیجیے کینسر کا جو ہے شکل اختیار کر لی. 32 سال تک وہ کروٹ تبدیل نہیں کر سکے, ایک ہی حالت میں رہے. یعنی آپ ہم لیٹتے ہیں تو ہم تو تھوڑی دیر کے لیے ایک طرف نہیں سو سکتے, ہمیں تبدیل کرنی پڑتی ہے کروٹ. آپ اندازہ لگائیے 32 سال کروٹ تبدیل نہیں کر سکے, لیکن ان کا چہرہ جو تھا وہ انتہائی, اس کے اوپر بشاشت تھی, جو بھی دیکھتا تھا ان کو بیمار سمجھتا ہی نہیں تھا. حضرت آپ اتنے سال سے بیمار ہیں کہ 32 سال گزر گئے, آپ کروٹ تبدیل نہیں کر سکتے, لیکن آپ کے چہرے سے یوں لگتا ہے کہ آپ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. فرمانے لگے ہاں 32 سال ہو گئے میں اس تکلیف کے اندر ہوں, میں نے اللہ کی رضا پہ جو ہے میں راضی ہو چکا ہوں, اللہ آپ نے بیماری عطا فرمائی ہے, آپ ہی دور کرنے والے ہیں, میں آپ کے اس کام کے اوپر راضی ہوں. رب تعالیٰ کو میرا یہ کام اتنا پسند آیا کہ ہر روز فرشتے آتے ہیں میرے ساتھ مصافحہ کرتے ہیں, ہر روز فرشتے آتے ہیں میرے ساتھ مصافحہ کرتے ہیں. پچھلے دنوں کچھ میں بیمار ہوا تو ہمارے حضرت شیخ الحدیث صاحب کا ایک میسج میرے پاس گیا, تو میں بہت خوش ہو گیا, بہت خوش ہوا کہ شیخ الحدیث صاحب نے مجھے میسج کر دیا. تو وہ میں اس کو بار بار سنتا تھا اور خوش ہوتا تھا. صاحبزادہ صاحب کا ایک میسج آیا, اس کو خوش ہوتا تھا, مجھے اپنی بیماری کم لگنی شروع ہو گئی. شیخ الحدیث صاحب کا میسج سن کے میں اتنا جو اپنے آپ کو صحت مند سمجھ رہا تھا. وہ صحابی رسول فرماتے ہیں روز فرشتے آتے ہیں مجھے مصافحہ کرتے ہیں, میں کیوں جو ہے دعا کروں رب تعالیٰ مجھے صحت عطا فرمائے. تو ایسی بیماری تو ہزاروں صحتوں سے زیادہ جو اچھی لگتی ہے. تو وہ فرمانے لگے مجھے روز فرشتے آ کر مصافحہ کرتے ہیں. تو بیمار بندے کو بھی رب تعالیٰ نے تسلی دے دی کہ تو پریشان نہ ہو, تجھے بیماری کی حالت کے اندر بھی رب مل جائے گا. تو جو بندہ جس حال میں ہے اس کو رب مل جائے گا, زندگی کے اندر مل جائے گا, موت کے وقت بھی مل جائے گا. زندگی کے اندر انسان اللہ رب العزت کی جو ہے عبادت کرتا ہے, رب تعالیٰ کا قرب پاتا ہے, فوت ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے وہ چیزیں اسے چھن جاتی ہیں. تو ایک جو بندہ فوت ہو رہا ہوتا ہے نا اس کو پریشانی ہوتی, ہائے یہ سب کچھ اعمال مجھ سے رہ گئے, یہ سب کچھ اعمال مجھ سے رہ گئے. فرمائے نہیں میرے پیارے تو پریشان نہ ہو, یہ موت و مومن کے لیے تحفہ ہے. تحفۃ المومن الموت, مومن کا تحفہ کیا ہے؟ موت ہے. اس لیے کہ جب مرے گا تو اپنے محبوب سے ملاقات کرے گا نا. میرے پیارے تو میرے لیے عبادت کر رہا تھا کہ میرے ساتھ تیری ملاقات ہو جائے, تو ملاقات تب ہی ہوگی نا, تب تجھے موت آئے گی. تو مرے گا تو کیا ہوگا؟ محبوب کے ساتھ تیری ملاقات ہو جائے گی. اس کو تسلی ہو جاتی ہے کہ اچھا رب تعالیٰ سے ملاقات ہو جائے گی. تو وہ پھر تمنا کرتا ہے نیک بندہ کب میری ملاقات رب تعالیٰ کے ساتھ ہو جائے گی. صحابہ کرام فرمایا کرتے تھے کامیاب ہو گیا میں, کل کو میری ملاقات امام الانبیاء سے ہونے والی ہے, کل کو میری ملاقات فلاں سے ہونے والی ہے. کیوں؟ رب تعالیٰ ایسے بندے کی تسلی عطا فرما دیتے. حدیث شریف میں آتا ہے جب نیک بندہ دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو اس سے پہلے ایک غفلت کا سلسلہ شروع ہوتا ہے, وہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے. آسمان سے فرشتے آتے ہیں, ملک الموت آتے ہیں, تو ان کے ساتھ ان کے دائیں طرف جو فرشتے ہوتے ہیں
वो भी करोड़ों की तादाद में होते हैं, बाएं तरफ भी होते हैं। अब वो फरिश्ते इस नेक बंदे की तरफ आहिस्ता आहिस्ता आते हैं, जैसे आसमान की तरफ बंदा देखे कहकशां को देख रहा होता है, खूबसूरत लग रही होती है। अब अगर वो सितारे उसके करीब आए, बंदा हैरान होता है, तो इस बंदे का आखिरी वक्त आता है मलकुल मौत उन नूरानी फरिश्तों के साथ जो करोड़ों की शक्ल में जो है तादाद में होते हैं, आ रहे होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आते हैं। ये नहीं कि एकदम आ जाएं ताकि बंदा घबरा जाए, नहीं, आहिस्ता आहिस्ता आते हैं ताकि ये मानूस होता रहे, ये देखते हैं कि क्या चीज़ आ रही है, ये क्या इतनी खूबसूरत, ये नूरानी चीज़ क्या है, पूरी तवज्जो उस तरफ हो जाती है। फिर वो आहिस्ता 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 करीब होना शुरू जाते हैं, करीब होते हैं, इसके पास आगे बैठ जाते हैं, इसको सलाम करते हैं, फिर कहते हैं उखरिजी अय्यतुहन नफ्सु तय्यबा फिल जसद तय्यब, ए नेक रूह, नेक जिस्म वाली रूह, तू निकला, तू निकला, किधर निकलाएं, उखरिजी इला रूहिन व रैहान रब्बिन गैर गज़बान, तू बहारों की तरफ लौटा, तू जन्नत की तरफ लौटा, तू नेमतों की तरफ लौटा, ऐसे रब की तरफ आ जो रब तेरे ऊपर गुस्सा करने वाला नहीं है, जो रब तेरे ऊपर गुस्सा करने वाला नहीं है। अंबिया अलैहिस्सलाम के पास जब आते हैं मलकुल मौत आते हैं, वो तो बग़ैर इजाज़त के नहीं आते, पहले इजाज़त लेते हैं, तमाम अंबिया से इजाज़त लेते हैं, और इजाज़त लेने के बाद फिर उनके पास आते हैं। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी वक्त के बारे में सईदा फ़ातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाती हैं, सफ़र की 28 या 29 तारीख थी, मैं अब्बा हुजूर की इयादत के लिए गई। जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो मैंने क्या देखा कि मेरे अब्बा हुजूर ने अपना सर मुबारक अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला गोद मुबारक में रखा हुआ था, पाँव मुबारक सीधे फरमाए हुए थे। मैं आयशा से जाके पाँव की तरफ बैठ गई। नबी इस्लाम ने आहट महसूस की, देखा कोई आया है, आँखें मुबारक खोली, मेरी तरफ़ देखा, मुझे अपनी तरफ बुलाया, मैं करीब गई, मेरे कान में बात कही, मैंने रोना शुरू कर दिया, फिर दोबारा मुझे बुलाया, मेरे कान में बात कही, फिर मैं खुश हो गई। बाद में अम्मा आयशा ने पूछा था, फातिमा उस वक्त अल्लाह के रसूल वसलम ने क्या बात की थी, पहली दफ़ा तू रोना शुरू हो गई थी, दूसरी दफ़ा तू खुश हो गई थी। फरमाने लगी अब्बा हुजूर ने मुझे बुलाया, फरमाया फातिमा आज तेरा बाप तुझसे जुदा हो रहा है, आज मैं इस दुनिया से जा रहा हूँ। जब मैंने ये बात सुनी मैंने रोना शुरू कर दिया। जब मेरे अब्बा हुजूर ने देखा कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, रो रही हूँ, मुझे दोबारा बुलाया, करीब किया, फरमाया फातिमा रो नहीं, तू ही तो है जो सबसे पहले मेरे साथ मुलाकात करेगी। मैं खुश हो गई। खैर फरमाती है, फिर मैं आके आप इस्लाम के पाँव की तरफ बैठी हुई थी, लेकिन आज मैं देख रही हूँ अब्बा हुजूर की ऊपर तकलीफ़ बहुत ज़्यादा है, बेचैनी बहुत ज़्यादा है। कभी आप फरमाते हैं आयशा मुझे ऊपर करके बिठा दो, कभी आप इरशाद फरमाते हैं आयशा मुझे नीचे लिटा दो, कभी दाएं करवट पे, कभी बाएं करवट पे, जैसे एक बीमार बंदा कर रहा होता है। फरमाती हैं थोड़ी देर के बाद ये तकलीफ़ बहुत ज़्यादा शुरू हो गई। जब तकलीफ़ बहुत ज़्यादा शुरू हुई, अम्मा आयशा से बर्दाश्त ना हुआ, फरमाया पूछने लगी ए अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इतनी तकलीफ़ क्यों हो रही है। नबी अलैहिस्सलाम सल्लम ने इरशाद फरमाया फातिमा ये सकरात है, ए अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सकरात, आपको इतनी तकलीफ, आप इमामुल अंबिया हैं, अल्लाह के पास सबसे बुजुर्ग तरीन हस्ती आप हैं, क्या आपको भी तकलीफ होती, इतनी ज्यादा तकलीफ हो रही है। फरमाया हाँ आयशा, मैंने ये तकलीफ अभी अभी अपने रब से खुद मांगी है। आयशा आपने ये तकलीफ, ए अल्लाह के रसूल सल्लम आपने ये तकलीफ क्यों मांगी। आयशा मैंने ये दुआ की है, अल्लाह इस वक्त के अंदर जितनी भी तकलीफें आपने मेरी उम्मत को देनी है सारी तकलीफ मुझे दे देना, मेरी उम्मत को तकलीफ ना देना। फरमाती हैं फिर इतने में दरवाजे में दस्तक होना शुरू हो गई। सीधा फातिमा फरमाती मैं रो रही थी, परेशान थी, उससे देखा नहीं जा रहा था, उससे आई कौन है इसको पता नहीं है मेरे अब्बा कितनी तकलीफ में हैं। उठी देखने के लिए, आका इस्लाम ने आंखें मुबारक खोली, मेरी तरफ देख के फरमाया फातिमा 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 गुस्सा ना कर, ये वो है जिसने आज से पहले किसी से इजाज़त नहीं मांगी, ना आज के बाद ये किसी से इजाज़त मांगेगा, फ़कत तुम्हारा बाप ऐसा है जिसे इजाज़त लेके आ रहा है। जिब्राइल अमीन अंदर आते हैं, सलाम पेश करते हैं, अर्ज करते हैं अल्लाह के महबूब वसल्लम मेरे साथ इज़राइल भी आए हुए हैं, अंदर आना चाहते हैं, अगर आप इजाज़त देंगे तो अंदर आएंगे, अगर इजाज़त नहीं देंगे तो वापस चले जाएंगे। हाँ जिब्राइल उनको भी अंदर बुला लो। इज़राइल भी अंदर आकर सलाम पेश करते हैं,
सलाम पेश करने के बाद अर्ज करते हैं, अल्लाह के महबूब सल्लम, रब ताला आपकी मुलाकात चाहते हैं, अगर आप जाना चाहेंगे तो हम आपको लेके जाएंगे, नहीं तो हम वापस चले जाएंगे। बिल्कुल आखिरी वक्त है, बिल्कुल आखिरी वक्त। जिब्रील अमीन की तरफ आकर इस्लाम ने देखा, जिब्रील अमीन इशारा फरमा रहे, हाँ अल्लाह के महबूब, रब ताला आपकी बहुत ही ज़्यादा मुलाकात के इश्तियाक रखता है। अच्छा जिब्रील मेरी बात सुनो, फिर जाओ ना अल्लाह के पास, जाके पूछो अल्लाह आप मुझे तो बुलाना चाहते हैं, पहले मुझे ये बताइए कि मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या होगा। जिब्रील ये वापस आए, ए अल्लाह के महबूब सल्लम, रब ताला इरशाद फरमाते हैं, मेरे महबूब अपनी उम्मत का इतना गम ना खा, तेरे बाद तेरी उम्मत का मेरा खुद वाली बन जाऊंगा। अल्लाह अकबर। जब हमारी तरफ से इत्मीनान हो गया, फिर नबी अलैहि सलाम ने आखिरत का सफर शुरू फरमाया, शहादत की उंगली बुलंद फरमा ली, पाँव मुबारक सीधे फरमाए, तीन दफा ये कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह। जब तीस दफा आप कलमा शरीफ पढ़ रहे थे, हाथ में कपकपी तारी होगी। सईदा आयशा फरमाती हैं, मैं समझ गई कायनात का सरदार अब हमसे जुदा होने वाला है। नबी इस्लाम मेरी तरफ देखा, कुछ इरशाद फरमा रहे थे, आवाज़ नहीं आ रही थी, जिस्म में कमजोरी थी, मैंने फौरन अपने कान हौन मुबारक के साथ लगाए, आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे थे, अस्सलात अस्सलात, नमाज का ख्याल रखना, नमाज का ख्याल रखना, वमा मलकत ईमानकुम, तुम्हारे माते जो लोग उनका ख्याल रखना, आखिरी वक्त है, नबी इस्लाम हमारे गम के अंदर गए। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था, अम्बिया अलैहिस्सलाम से तो इजाज़त लेके आते हैं, लेकिन नेक लोगों से इजाज़त नहीं लेते, उनको आकर तरगीब देते हैं, उनको आकर मुख्तलिफ़ किस्म की तरगीब देते हैं, आहिस्ता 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 तरगीब देते हैं, फिर देखते नहीं ये तरगीब के ऊपर भी जाने के लिए राज़ी नहीं हो रहा। अब मौत किस बंदे को पसंद है? मौत तो कोई बंदा पसंद नहीं कर रहा होता। हदीस में आता है जब तरगीब के ऊपर मोमिन बंदा राज़ी नहीं होता, तो फिर फरिश्ते क्या करते हैं? जन्नती जो है नेमते हैं वो दिखलाते हैं, फल दिखलाते हैं, वहाँ के लिबास दिखाते हैं, ये देखो तुम्हारे ये तैयार कर रखा है, ये तैयार कर रखा है। हदीस में आता है जैसी जन्नत की नेमतें फरिश्ते दिखाना शुरू करते हैं तो ये फौर रूह निकल जाती है। नबी अस्सलाम ने मिसाल दी जैसे जो मश्क होती है पानी से भरी हुई, जब उसको उसका ऊपर से खोल दिया जाए, उसका मुंह उसको उंडेल दिया जाए, सारा पानी गर गर कर कर निकल जाता है, ऐसे फिर उस नेक बंदे की रूह यूं निकल जाती है। रब ताला इस मकसद को, जिस मकसद के लिए हमें पैदा किया गया, जिस मकसद के लिए दुनिया में भेजा गया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, रब ताला इस मकसद के ऊपर हमें जो है ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। जो वक्त यहाँ हम लेके आए हुए हैं अपने शेख की खिदमत में, रब ताला इस वक्त से फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। पक्की बात है अगर इस वक्त को हम सही तरीके से गुजारेंगे, उसूल के मुताबिक गुजारेंगे जैसे हमें बताया गया है, तो जाने से पहले पहले रब ताला हमारी ज़िंदगी तब्दील फरमा देंगे, हम खुद महसूस करेंगे। कितने लोग हैं जो जब इज्तमा से वापस जाते हैं कहते हैं हज़रत हमारा दिल वापस जाने को नहीं कर रहा होता, हज़रत हमारा दिल चाहता है हम यहीं गुजारें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को यहाँ जो है रहने के से फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमा दे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।